होली के गाने, कुछ नाम तो सबकी जुबान पर हैं, पर एक ऐसा भी मास्टरपीस है जो लगभग भुला दिया गया। ये जानकर हैरानी होगी कि मोहम्मद रफी साहब ने होली पर करीब 18 गाने गाए थे। तो फिर सवाल यह है कि होली की किसी भी टॉप लिस्ट में उनका गाना क्यों नहीं सुनाई देता। इसी पहेली को सुलझाते हैं। पहले उन गानों पर नजर डालते हैं जो दशकों से होली की पहचान बने हुए हैं। पहला गाना था 1970 में आई फिल्म पराया धन का। दूसरा गाना था 1971 में आई फिल्म कटी पतंग का। और तीसरा गाना था 1975 में आई फिल्म शोले का। होली रे होली, रंगों की होली, आज न छोड़ेंगे बस हम जोली, खेलेंगे हम होली। होली के दिन दिल खिल जाते हैं रंगों गिले शिकवे भूल के दोस्तों, दुश्मन। 70 के दशक की शुरुआत में आए इन 3 गानों ने होली का पूरा साउंड ट्रैक ही लिख दिया। और सबसे दिलचस्प बात यह कि इन तीनों गानों के पीछे एक ही म्यूजिकल जीनियस था। आर.डी. बर्मन का सीक्रेट था देहाती साज, मतलब वो साज जिनमें गांव की मिट्टी की महक हो। इन साजों से उन्होंने गांव वाले त्योहार की पूरी एनर्जी और हुड़दंग को गानों में भर दिया। उनका संगीत कानों में घुलते रंगों जैसा एहसास देता था, एकदम त्योहार वाला माहौल। अब रुख करते हैं रफी साहब के उस शानदार गाने की तरफ जो इस दौड़ में कहीं पीछे रह गया। ये गाना भी 1970 में ही आया था और इसके कंपोजर थे लेजेंडरी लक्ष्मीकांत प्यारे। सर से पांव तक भीज गई ब्रिजबाला, बीच डगर में राधा को रंग डाला। इस गाने का एक हिस्सा तो सिर्फ रफी साहब की बेमिसाल गायकी का शोकेस था। कंपोजर्स ने उन्हें तार सप्तक में गाने का चैलेंज दिया, यानी सबसे ऊंचे सुर पर। और रफी साहब ने क्या कमाल का काम किया। उनकी आवाज इतनी ऊंची और पावरफुल थी, वाकई हैरत अंगेज। तो फिर वही सवाल, इतनी कमाल की गायकी और धुन के बाद भी ये गाना होली एंथम क्यों नहीं बना? इसका जवाब मिलता है दोनों के म्यूजिकल अप्रोच के फर्क में। रफी साहब का गाना मेलोडियस था, पर उसमें बर्मन के गानों जैसा वो कच्चा परकशन वाला जोश मिसिंग था। ये गायकी का एक मास्टरपीस था, पर त्योहार के शोर और हुड़दंग का एंथम नहीं। तो आखिर किसी गाने की विरासत कौन तय करता है, उसकी कलात्मकता या उसकी लोकप्रियता? ये एक बड़ा सवाल है।